माला की दुनिया में आपका स्वागत है। आशा करते हैं कि आप लोग स्वस्थ होंगे, अच्छे से रह रहे होंगे। चलिए आपको दिखाते हैं। मेरा बेटा ना आज क्या किया कि 2-3 दिन पहले फ्रिज का पानी पी लिया। अब उसको खांसी सर्दी हुआ। अब दवा कितना भी खा रहा है, ठीक नहीं हो रहा है। चलिए आपको उसके लिए दवा एक बनाकर दिखाते हैं। चलिए इसको बनाएंगे, कुछ इसको लेंगे कुछ इतना ले लिए आपको, और थोड़ा सा तुलसी जी का पत्ता ले लिए। देखिए ये बच रहा है तो यहाँ पे है। सूखा हुआ फूल भी चलेगा, सूखा हुआ फूल भी आप ले सकते हैं, ऐसा बात नहीं है। देखिए सूखा हुआ फूल है, इसको भी ले सकते हैं। सूखे का अब ताज़ा फूल तो सब भगवान जी पर चढ़ा दिए, तो सूखा फूल का ले रहे हैं। और देखिए आपको सूखा फूल ये है। देखिए आपका दालचीनी का पत्ता, दालचीनी जो सब्जी में हम लोग डालते हैं, दालचीनी वही है। बस तो ये हो गया आपका दालचीनी का पत्ता। ये उजला वाला है, ये उजला वाला अपराजिता है, वाइट कलर वाला। ये देखिए आपका लेमन ग्रास है। इस तरह से करके ये हो गया। ये देखिए गिलोय है, इसको भी थोड़ा सा चाकू लाती तब करता। से टूटा है, इसको भी गिलोय है, इसको बोलते हैं। देखो ये भी खांसी के लिए बहुत अच्छा रहता है। ये वाला इसको ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा अच्छे से काट लियो ना, छोड़ना। इसको ले लो। वीडियो चालू कर दिए। हाँ सड़ल है मम्मी। देखो। नहीं चलो चलो देखो चलो। देखो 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 कि सड़ल है। खराब हो गया। देखिए तो हम लोग छोड़ दिए, नहीं तो फिर भी चलेगा। नहीं चलेगा, हैं? नहीं चलेगा। कितना मुंह खराब में लग गया। एक और हुआ है, एक और नीचे गिरा है, देखो। इसको छोड़ दिए ना, इसीलिए ऐसा हो गया। एक और पका हुआ है, देखो तो। नहीं पकल है, नहीं है, नहीं इधर पूरा घूम जाओ इसको लेकर। इसको इस तरह से कूच देंगे, अच्छा से मलिसा से कूच देंगे। इस तरह से डाल देंगे। इसमें कोई चाय पत्ती नहीं डालेंगे, ना कोई चीनी डालेंगे। इसको धीमा धीमा आँच पर इसको खोलने देंगे, थोड़ा से इसको ढाल जाएगा। इतना ना ताकि जब तक गुड़ नहीं डालेंगे, जब तक थोड़ा सा और 1 टीस्पून चम्मच ये। इसके बाद ये आपका काढ़ा तैयार हो गया। ये काढ़ा तैयार हो गया, रेडी हो गया। इसको सबसे ज़्यादा तो बेटा को देंगे,
फ्रिज का पानी पी लिया है, इसको खांसी कोई फर्क नहीं पड़ता है ये सब चीजों से। तो कृपया ऐसा पे ध्यान ना दे। हाँ, इसको पियो। ये मजबूरी में पिया जा रहा है नहीं, इसको पियो। क्योंकि मम्मी दी है। मम्मी पी रहे हैं, मम्मी पी रहे हैं, दीदी भी ले रहे हैं। चेस चेस। नहीं भाई लोग पीजिए। इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ेगा इसको से, दालचीनी वगैरह सब चीजें। इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ता है। का तो गैस हो गया है इसको। यूज करना है। कहाँ पीजिए आप लोग भी, इम्यूनिटी सिस्टम बढ़ता है इससे। दो पापा का भी दो। क्या है? सांप की जगह। और तो पकड़ तो लेगा हंसो। हंसो। गरम है, गरम नहीं रहेगा तो काढ़ा ठंडा रहेगा। प्लेट में ढार के ठंडा करके काढ़ा दे। अगर सर्दी खांसी बुखार हो तो आप इस काढ़ा को बना कर पी सकते हैं। अभी इनको भी पिलाएंगे, अभी थोड़ा ठंडा हो जाएगा तो ठंडा होने में टाइम लगेगा, इसलिए गरम गरम आप लोग भी पीजिए और अपने परिवार को पिलाइए और स्वस्थ एकदम रहिए। आशा करते हैं कि आप लोग मेरी वीडियो बहुत अच्छी लगी होगी। नेक्स्ट वीडियो में आपसे मिलते हैं। बाय।